अर्ली डायस्टोलिक, एक मिड डायस्टोलिक। अर्ली डायस्टोलिक मर्मर और मिड डायस्टोलिक मर्मर, ये दो टाइप के साउंड होते हैं। इन सब के बारे में हम लोग अभी आगे नेक्स्ट लेक्चर्स में डिस्कशन हम लोग करेंगे। अर्ली डायस्टोलिक मर्मर और मिड डायस्टोलिक मर्मर। कॉन्टिन्यूअस का मतलब है कि सिस्टोल प्लस डायस्टोल दोनों में मर्मर आ रहे हो, किसी एक में पर्टिकुलर नहीं है, दोनों में। फिर बात करते हैं एक्स्ट्रा साउंड। एक्स्ट्रा साउंड भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। एक तो वो साउंड जो आर्टीरियल सिस्टम से आते हैं, और एक वो साउंड जो वेनस सिस्टम से आते हैं। क्लियर? आर्टीरियल सिस्टम से जो साउंड आता है उसे क्या कहा जाता है? ब्रूट्स। क्या कहते हैं? ब्रूट्स। ज्यादा बड़ा लेक्चर ये नहीं है, ये लेक्चर ज़्यादा बड़ा नहीं है, बहुत ही शॉर्ट है। मैं आज इसको, बहुत ही शॉर्ट लेक्चर है, ख़त्म कर दूंगा मैं 10-5 मिनट में। मैं एक्चुअली ये समराइज़ कर रहा हूँ और मैं वीडियो भी डाल दूंगा 9 बजे तक। ये समराइज़ कर रहा हूँ क्योंकि साउंड मुझे आज ये ख़त्म करना था, और नेक्स्ट हम लोग एक थोड़ा सा मर्मर बचा है उस पर डिस्कस करके ख़त्म हो जाएगा। ब्रूट्स, और ये है जो वेनस सिस्टम से है, ये है वेनस हम। तो ये एक समराइज, जो साउंड जितने भी हैं मैं उनको समराइज करके दिखाना चाह रहा था कि किन किन बातों पर हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। इसमें भी बहुत सारे साउंड्स पर हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। जितने भी एबनॉर्मल साउंड्स हैं, वो कैसे भी साउंड है, उनको हम लोग मर्मर कहते हैं। अब वो अगर स्प्लिट भी है तो भी स्प्लिटिंग मर्मर है। हमें नॉर्मली S1 S2 आना चाहिए। अगर S3 आता है, लब डब टप, लब डब टप, लब डब टप, ये थर्ड साउंड टप, ये अगर है और एज 35 से कम है तो हम लोग एक बार इसको फिजियोलॉजिकल मान सकते हैं। एज 35 से ज़्यादा है तो ये पैथोलॉजिकल है।